क्या चीख रोकने से सच में किसी की मौत हो सकती है? तो सबसे पहले समझो कि चीख आती कैसे है। सांस लेते वक्त जब हमारी नाक में कोई भी डस्ट पार्टिकल या जर्म्स जाते हैं तो नाक के बालों की वजह से हमारे दिमाग को पता लग जाता है और इसको निकालने के लिए ही हमारा दिमाग छींकने का सिग्नल देता है। अब इंसानों को छींक 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आती है और अगर इस छींक को रोक लिया जाए तो ये सारा प्रेशर हमारी बॉडी में ही रह जाएगा। फिर क्या आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, गले का पाइप फट सकता है, सर में दर्द हो सकता है, आंखों की नसें लाल होकर सूज सकती हैं, लेकिन शायद मौत नहीं होगी। अगर किस्मत अच्छी हुई तो।